हाय। आज एक बहुत अच्छा पॉइंट बताने जा रहा हूँ। छोटा है लेकिन बहुत उपयोगी है। स्नीजिंग मतलब छींक आना बहुत ज़्यादा, खूब लगातार आए, सर्दी जुकाम हो जाए तो उसमें आप देखते होंगे कि छींक एकदम लगातार आता है, नाक से पानी बह रहा है। तो उस टाइम बहुत सिंपल सा टिप्स है। रेड कलर आपके घर में होगा ही। इस जगह पे मैं अभी दिखाता हूँ इसको कलर करके। इस तरह से, बिल्कुल इस तरह से आप रेड कलर कर देंगे और आप देखेंगे कि स्नीजिंग में तुरंत आराम आ जाएगा। थैंक यू।